अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स एंड वेलकम टू के विड्स चैनल। दोस्तों, बाज़ दफ़ा मोटरसाइकिल को सर्विस कराने के बाद या बारिश में चलाने के बाद उसकी ड्रम ब्रेक्स में से आवाज़ आने लगती है। तो आज मैं उस आवाज़ को ख़त्म करने का एक आसान तरीका आपको बताऊंगा, लेकिन सबसे पहले मैं आपको वो आवाज़ सुना देता हूँ। इस आवाज़ को ख़त्म करने के लिए सबसे पहले हमें इसका व्हील खोलना पड़ेगा, ताकि हम इस व्हील को रिमूव कर दें और इसमें से जो ब्रेक शूज़ हैं वो हम बाहर निकाल सकें। व्हील रिमूव करने के लिए हम इसका एक्सल का नट खोलेंगे, उसके बाद हम एक्सल को बाहर निकाल लेंगे और साथ में जो उसके बुश या स्पेसर होता है उसको भी साथ बाहर निकाल लेंगे। व्हील रिमूव करने के बाद इसके हब के अंदर आप देखें तो ये काफ़ी शाइनी सा लग रहा है, काफ़ी स्लिपरी सा लग रहा है। और अगर मैं इसके अंदर उंगली मारूं तो आप देख सकते हैं इसके ऊपर ये जो पाउडर है, काफ़ी स्लिपरी सा पाउडर इसके अंदर निकल रहा है। होता है बेसिकली ये इसके जो ब्रेक लेदर है, जब हम ब्रेक्स लगाते रहते हैं तो वो घिसते जाते हैं और वो रगड़ खा के ज़ाहिर है वो पाउडर बनता है ब्रिक्स, और वो पाउडर इसके अंदर जमा होता रहता है। जब हम सर्विस कराते हैं या बारिश में जो पानी इसके अंदर चला जाता है, वो पानी जब इस पाउडर के साथ मिलता है तो वो काफ़ी स्लिपरी सा बारीक सा पाउडर या पाउडरी पेस्ट सा समझ लें वो बन जाता है, जो कि काफ़ी स्लिपरी होता है, जिसकी वजह से जब हम ब्रेक लगाते हैं तो ये जो वेट पाउडर होता है ये रगड़ के साथ काफ़ी आवाज़ निकालता है। अब इस मसले के हल के लिए सिंपली हम इसको क्लीन करेंगे, इस ब्रेक लेदर्स को भी, और जो अंदर इसका हब है उसको भी हम क्लीन करेंगे। इसके लिए आप कपड़ा लेंगे और पेट्रोल में बेशक उसको आप गीला कर दें और उसके बाद उसको साफ़ करें, या फिर जिस तरह मैं कार्बोरेटर क्लीनर यूज़ कर रहा हूँ तो वो उसके ऊपर स्प्रे कर दें, यानी कपड़े को उससे गीला करके आपने जो ब्रेक लेदर्स हैं उसके ऊपर आपने मार देने हैं, और जो अंदर हब है उसको भी आपने साफ़ कर देना है। डायरेक्टली आपने पेट्रोल इस पर स्प्रे नहीं करना, क्योंकि इसके अंदर जो स्पीडोमीटर की केबल होती है वो ग्रीस्ड होती है, तो उसकी ग्रीसिंग डिस्टर्ब हो जाएगी, वो खुश्क ना हो जाए। तो आपने सिंपली इस कपड़े से आपने साफ़ कर देना है। क्लीन करने के बाद जो ब्रेक शूज़ के बीच में 2 स्प्रिंग है, इसको आपने हल्की सी बिल्कुल ग्रीस लगा देनी है। इसका इस आवाज़ से कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन ये थोड़ा-सा स्प्रिंग जो है उसका फंक्शन स्मूथ हो जाता है। तो ये हमारा काम कंप्लीट हो चुका है, अभी सिर्फ़ हमने व्हील को वापस फिट कर देना है, और व्हील फिट करते हुए आपने एक्सल को भी ग्रीस कर देना है। तो ये था सिंपल सा क्लीनिंग प्रोसीजर, और उसके बाद अभी ब्रेक की आवाज़ ख़त्म हो जाएगी। मैं आपको वो चेक भी करवा देता हूँ। तो जैसा कि आपने देखा अभी ब्रेक की आवाज़ ख़त्म हो गई, तो ये तो सारा तरीक़ाकार ब्रेक आवाज़ को ख़त्म करने का। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए मालूमाती साबित हुई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, के विड्स चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।